हे गाइस, वेलकम टू भाई बहन मुकबैंग। तो मैं काफ़ी दिनों से ना कोरियन ड्रामास की बहुत बड़ी फ़ैन हो रखी हूँ और मैंने मुझे लगता है कोई भी नाटक नहीं छोड़ा अभी तक नेटफ्लिक्स पे। तो हर ड्रामे में देख लो ये कैंडी की पब्लिसिटी बहुत ज़्यादा होती है। ये पता नहीं क्यों इसको प्रमोट करते रहते हैं, बट एनीवेज मुझे ना ये हाइप हो रखी थी कि यार आई रियली वांट टू ट्राई दिस कैंडी। सो आई वेंट टू द एशियन स्टोर टुडे एंड आई गॉट दिस कैंडी। इट्स कॉल्ड कोपिको। ली डोंग वो कैन गोंग्यू इसको बहुत इन्होंने खाया है, गॉबलिन में भी खाया आई थिंक, एंड देयर आर फ्यू अदर ड्रामाज वेयर ली डोंग हैज़ दिस। चलो मैंने ये काफ़ी अब 4 खा ली है। इट्स रियली नाइस। सो इट्स लाइक कॉफ़ी ऑन द गो। लेट्स गिव इट अ ट्राई। लुक्स लाइक दिस। मैंने ये आज इतनी खा लिया, मैं और लेके आऊँगी। वाकई दिस इज़ एन इंस्टेंट कॉफ़ी, नॉट इंस्टेंट कॉफ़ी, इंस्टेंट कॉफ़ी कैंडी, रियल कॉफ़ी, hard candy, real coffee anytime, anywhere. So it's pretty good. I like it. So you must give it a try as well.